हेलो दोस्तों, अगर ये अजीब वर्ड आपको कहीं दिख जाए तो उसके पास बिल्कुल मत जाना, क्योंकि ये कुछ सेकंड में आपको हिप्नोटाइज करके मार सकता है। इसका नाम है ओपियम बर्ड, जो ज़्यादातर ठंडे इलाकों में ही रहते हैं। इंसानों की तरह दिखने वाली इस बच्चे की रियलिटी आपके रोंगटे खड़े कर देगी। दरअसल इसके पास मारने के लिए कोई तरीका तो नहीं है, पर इसके अंदर इतनी पावर होती है कि अगर आप इसके पास जाते हो तो आप खुद ब खुद हिप्नोटाइज होकर जमीन पे गिर जाओगे और देखते ही देखते ये आपको नोच के खा जाएगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।